नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल टेक्नो राजस्थान में। तो दोस्तों, जो एग्जाम हुआ था विद्युत विभाग के अंदर कॉमर्शियल असिस्टेंट, स्टेनोग्राफर इन जो अदर वैकेंसी थी इसके अंदर, जो स्टेनोग्राफर, इन्फॉर्मेटिक्स असिस्टेंट, जूनियर असिस्टेंट का जो एग्जाम हुआ था, तो उनकी जो रिजल्ट आ चुका है, अब उनका टाइपिंग टेस्ट है। तो जो विद्युत विभाग ने ऑफिशियल गाइडलाइंस जारी कर दी है इनकी टाइपिंग टेस्ट रिलेटेड, तो आप देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको मिल जाएगा, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा। तो आप देख सकते हैं गाइडलाइन फॉर नेक्स्ट लेवल एग्जाम फॉर इन्फॉर्मेटिक्स असिस्टेंट सेकंड, स्टेनोग्राफर सेकंड एंड जूनियर असिस्टेंट, कॉमर्शियल असिस्टेंट सेकंड। तो आपको इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके पास एक जो पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगी, तो जिसके बारे में आप सभी को शॉर्ट के अंदर बता देता हूं। फिर भी एक बार आप जो ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इस लिंक को दोबारा से देख लीजिएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं जो सबसे पहले इसके अंदर स्टेनोग्राफर के बारे में बता रखा है कि क्या इसके अंदर एग्जाम टेस्ट का आपका पैटर्न रहेगा, ठीक है। तो जो स्टेनोग्राफर वाले उनके एक फायदा है कि या तो आपको हिंदी के अंदर टाइपिंग करनी होगी या फिर इंग्लिश के अंदर। बाकी जो अदर है उनको दोनों लैंग्वेज के अंदर टाइपिंग करनी होगी। तो जो स्टेनोग्राफर उसके अंदर जो सबसे पहले हिंदी के अंदर जो आपका श्रुतुलेखन रहेगा तो 1000 शब्दों का रहेगा, ठीक है। आपकी जो टाइपिंग स्पीड रहनी चाहिए 100 शब्द प्रति मिनट होनी चाहिए। टाइम आपके पास 10 मिनट का रहेगा। एंड उसके बाद जो फिर से आप एक श्रुतिलेख लेखांश होगा जो प्रतिलेखन रहेगा। एंड जो टंकण परीक्षण रहेगा आपका 70 मिनट का, ठीक है। तो आपका टोटल 100 नंबर का ये टेस्ट होगा। या फिर आपको जो इंग्लिश के अंदर टाइपिंग करनी होगी एंड जो हिंदी के अंदर फॉन्ट रहेगा आपका डेविलियर्स 010 रहेगा, ठीक है। हिंदी वाले ध्यान रखिएगा। एंड इंग्लिश के अंदर आपका कोई सा भी फॉन्ट रह सकता है जो प्रचलित रहे, जैसे एरियल ब्लैक, जो भी नॉर्मल से फॉन्ट रहता है, क्योंकि इंग्लिश के अंदर सभी फॉन्ट एक जैसे होता है, सिर्फ उनका डिजाइन अलग होता है, ठीक है। एंड जो अंग्रेजी का जो श्रुतुलेखन रहेगा 100 शब्द प्रति मिनट का रहेगा। एंड जो कुल 1000 शब्दों का रहेगा 10 मिनट के अंदर आपको कंप्लीट करना होगा, ठीक है। तो कम एंड जो श्रुति लेखांश रहेगा आपका प्रतिलेखन जो टंकन रहेगा 60 मिनट का रहेगा, ठीक है। तो ये भी 100 नंबर का रहेगा, हिंदी में करो चाहे इंग्लिश में करो, ठीक है। एंड उसके बाद आप देख सकते हैं जो पैराग्राफ के रूप में आपको दे रखा होगा। एंड जो अंग्रेजी के फॉन्ट जो आप नॉर्मल फॉन्ट है प्रचलित उनका प्रयोग किया जाएगा, हिंदी के अंदर डेविलियर्स 010 का। एंड जो आपके अगर कुछ गलतियां करते हो तो उनके नंबर कटे जाएंगे, जैसे गलत वर्ण का यूज़ करना, जो अंक गलत लिखना, वर्णों या शब्दों का छूटना, या फिर जो किसी शब्द की पुनरावृत्ति करना, या जरूरत से ज़्यादा जो जो स्पेस रहता है खाली स्थान अपन को यूज़ करना। एंड जो पंक्तियों को ज़्यादा छोड़ना। या फिर आप देख सकते हैं जो स्मॉल लेटर या कैपिटल लेटर में भी अगर आप कुछ गलती करते तो उनके नंबर भी कटेंगे। एंड जो हिंदी की मात्राओं का भी गलत प्रयोग करने पर आपके नंबर कटेंगे, ठीक है। तो ये हो गया स्टेनोग्राफर का। एंड उसके बाद अपन देखते हैं जो कॉमर्शियल असिस्टेंट है, कनिष्ठ सहायक, वाणिज्यिक सहायक, जो कॉमर्शियल असिस्टेंट है, जूनियर असिस्टेंट, एलडीसी का जो एग्जाम है, तो इसके अंदर आपको 4 भागों के अंदर आपका टेस्ट होगा, जिसके अंदर आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर टाइपिंग आनी चाहिए। फॉन्ट वही रहेगा, हिंदी के अंदर डेविलियर्स 010, इंग्लिश के अंदर कोई भी प्रचलित फॉन्ट आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो अब सबसे पहले इसके अंदर आप देख सकते हैं जो हिंदी के अंदर होगा आपका हिंदी गति परीक्षण। जो हिंदी का टाइपिंग टेस्ट रहेगा आपके पास 10 मिनट का रहेगा, 25 अंक रहेंगे इसके। एंड जो हिंदी का जो इफिशियंसी टेस्ट होगा वो भी 10 मिनट का रहेगा, उसके भी 25 अंक रहेंगे। इफिशियंसी टेस्ट आपको पता ही होगा, जो उसके अंदर आपको क्वेश्चन के अंदर दिए रखा होगा कि इतने फॉन्ट के साइज की इस प्रकार की आपको टेबल बनानी है, फाइल बनानी है, ठीक है। तो मैं आप सभी से कहना चाहूँगा कि जल्द ही अपने जो भी पास में नज़दीकी जो भी इंस्टीट्यूट है टाइपिंग सिखाता हो उसको से ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। जो एक्सपीरियंस टाइपिंग सेंटर है वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिएगा, तो आपसे आपके लिए ज़्यादा अच्छा होगा। घर पे बैठ आप अगर आप घर पे कोशिश करेंगे तो आपकी स्पीड ज़्यादा नहीं बनेगी, इसलिए आप अच्छे से एक टाइपिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लीजिए। एंड इंग्लिश के अंदर भी आपका जो गति परीक्षण रहेगा 10 मिनट का रहेगा, नंबर 25 नंबर रहेगा। एंड जो इफिशियंसी टेस्ट होगा इंग्लिश के अंदर वो भी 10 मिनट का होगा, 25 मार्क्स का। तो इस प्रकार 100 नंबर का आपका पेपर हो जाएगा, ठीक है। एंड इसके अंदर आप देख सकते हैं कि जो इसमें किस प्रकार आपके जो मार्क नंबर रहेंगे। तो जो आपका इंग्लिश के अंदर 500 शब्दों का आएगा एंड हिंदी के अंदर 400 शब्दों का वो आपका रहेगा पैराग्राफ, ठीक है। एंड जो अंग्रेजी का अगर आप 100 शब्द सही करते तो आपको 5 नंबर मिलेंगे, ठीक है। 100 शब्द सही होने पर 5 नंबर मिलेंगे। एंड हिंदी के अंदर 80 शब्द सही होने पर 5 अंक निर्धारित किए गए, ठीक है। तो इंग्लिश आपके लिए आसानी से कर सकते हैं। एंड जो इफिशियंसी टेस्ट होगा दक्षता परीक्षण, तो इस भाग के अंतर्गत अभ्यर्थियों को दोनों भाषाओं में एक प्रश्न पत्र सारणी, जो आपके प्रश्न पत्र सारणी स्प्रेडशीट के रूप में दिए जाएंगे, जिनको आंकड़ों का आपको टंकण यानी डाटा एंट्री हम जो 2 सूत्र संयोजन द्वारा करते हुए सामान्य कार्यालयों से आधारित प्रश्नों जैसे योग, औसत, प्रतिशत आदि की गणना दर्शाना होगा। तो इस भाग के प्रत्येक भाषा में कुल 25 प्रश्न हो गए, इसके लिए 10 मिनट का समय प्राप्त होगा, ठीक है। तो आपको 10 मिनट दिए जाएंगे। और जब आप टाइपिंग इंस्टीट्यूट ज्वाइन करेंगे तो आप सभी को सारे फॉर्मूला जो एफिशिएंसी टेस्ट किस प्रकार होता है वो आप सभी को बता देंगे। तो ऑनलाइन सॉफ्टवेयर भी आता है
बहुत सारे, तो उससे भी आप सीख सकते हैं। एंड आप जो अन्य निर्देश है उसके अंदर आप देख सकते हैं अंग्रेजी टाइप के लिए प्रचलित फ़ॉन्ट का यूज़ किया जाएगा, हिंदी के लिए डेवलियास 010 का। एंड अभ्यर्थी को 4 प्रश्न पत्र दोनों भाषाओं में एंड जो गति परीक्षण भी दोनों भाषाओं में अनिवार्य है, अन्यथा वह अनुत्तीर्ण माना जाएगा। तो आपको दोनों ही लैंग्वेज का टाइपिंग टेस्ट देना जरूरी है। ऐसा नहीं कि आपने इंग्लिश का दे दिया हिंदी का नहीं दोगे, हिंदी का दे दिया इंग्लिश का नहीं दोगे।